हेलो दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं वन प्लस नोट के साउंड टेस्ट के बारे में और ऑडियो रिकॉर्डिंग के बारे में। यदि दोस्तों आपको पूरी जानकारी चाहिए तो वो वीडियो आखिरी तक देखिएगा। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों, अपन चलते हैं। फुल साउंड है दोस्तों। इसमें सिंगल स्पीकर दिया गया है। आप क्वालिटी सुन रहे होंगे, काफ़ी अच्छी है। इसका लुक ऐसा है। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा साउंड है, आप देख रहे हैं, सुन पा रहे होंगे। किताबों की तरह जो याद कर हेलो अभिषेक, आज कशिश की एंगेजमेंट है तुषार के साथ। चलिए दोस्तों, अपन इसका एक बार वॉइस रिकॉर्ड करके देख लेते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसको प्ले करके देखते हैं अपन। हेलो दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है दोस्तों। यदि आप ये फ़ोन लेना चाह रहे हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं।